हेलो दोस्तों, अगर आपको किसी भी तरह की खांसी है, सूखी खांसी है, खोखर खांसी है, दस्ता आता है, बहुत सारे सिरप पी लिए फिर भी ठीक नहीं हो पा रहे, आप किसी भी उम्र के हैं, छोटे हैं, बड़े हैं, महिला हैं, पुरुष हैं, बहुत शानदार उपाय लेके आया हूँ। ये आप देख रहे हैं सौंठ चूर्ण। मार्केट से आप पिसी हुई सौंठ लेके आइए और 1 चम्मच सुबह शाम तेज़ गर्म पानी से, गर्म पानी का मतलब गुनगुना पानी नहीं है, तेज़ गर्म पानी, और महसूस होना चाहिए कि हाँ आपने कुछ पिया है, और 1 सप्ताह के अंदर आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। बहुत बहुत धन्यवाद।